मैं रसेल वाइपर हूँ। मेरी चाल धीमी लगती है पर वार बिजली जैसा होता है। खेतों में चुपचाप रहता हूँ पर खतरा महसूस होते ही भी शांत दिखता हूँ, पर एक वार में जहर नसों में दौड़ जाता है। मेरा डंक दर्द ही नहीं, खून। मेरी फुफकार ही चेतावनी है, छेड़ोगे तो वार तुरंत होगा। मेरा गुस्सा तेज है और नतीजा भारी। मेरे एक वार से शरीर के अंदर खून जमने लगता है। चेतावनी को हल्के में लेना भारी पड़ सकता है।